अगर आपको बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या होती है तो आप सीतोपलादी चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हो। ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल सर्दी, खांसी, जुकाम को कम करने के लिए किया जाता है। तो इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए? अगर आपको खांसी के साथ बहुत ज़्यादा कफा आ रहा है, बलगम वाली खांसी है, तब आपको क्या करना चाहिए? 2 से 3 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण 1 चम्मच शहद के साथ आपको सुबह और शाम में लेना चाहिए। अगर आपकी खांसी सूखी खांसी है तब आपको क्या करना चाहिए? 2 से 3 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच घी के साथ आपको सुबह और शाम में लेना चाहिए।